हेलो डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ माय लेक्चर ऑन जेनेटिक्स, लेक्चर 3. वी आर हियर टू डिस्कस मेंडेलियन जेनेटिक्स एंड आई अर्लियर एक्सप्लेन व्हाट इज कैरेक्टर, व्हाट आर ट्रेट्स, व्हाट आर द सेवन ट्रेट्स सेलेक्टेड बाय मेंडल इन पी प्लांट, व्हाई मेंडल गेट सक्सीड एंड व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ स्टडी ऑफ जेनेटिक्स इन दिस एरा. नाउ आई विल डिस्कस सम न्यू फैक्ट्स, सम न्यू पॉइंट्स विद यू in my lecture. We studied this slide, importance of genetics and pea plant parts, Mendel's peas that was self-fertilizing, true breeding and cross-pollination. This pea plant, students, here this description is important. So I give some time here. Self-fertilizing, actually Mendel followed are definite steps. Mendel followed definite steps in his experiment. Mendel in his experiments, he first take parent generations, and parent generations taken by Mendel were pure breed. Pure breed means that group that breeds are having the similar types of genes, means genes that were present are similar types, means pure that were pure breed. I will explain pure breed and hybrid further in detail, but first I will discuss the Mendelian steps of his hybridization experiment. In his hybridization experiment, first he experimental method. This experimental method was actually based on crossbreeding, and here you see that pea plant is self-fertilizing in nature, but there are number of varieties for this plant, number of species for this plant are available. So cross-pollination is, probability of cross-pollination is here in this plant. So he selected this plant. Mendel first took parent generation, and parent generation was always pure breed. Pure breed in very simple form means if character is plant height, then tall, for tallness gene capital T, capital T, this is pure breed, and small t, this is pure breed. As a parent, he always selected pure breeds. He always selected pure breed. This is very important. Then he crossed. Cross means he selected one plant as a male parent and other one as a female parent. He took pollen grain from this plant and he taken gynoecium of another plant. The plant from which pollen grain is used is considered as male plant, and plant that is used as a plant from which gynoecium part is used, ovary is used, that is female plant. After fertilization, there is formation of first generation. In first generation, he always found hybrid. Hybrid means you can compare pure breed. In pure breed, genes like this, and in hybrid, genes always hybrid. In first generation, F1 generation, Mendel always found this condition. This is very, very important. In F1 generation, he always found hybrid characters. Like if he opted for violet color flowers and white color flowers, then he always found in F1 generation all the plants violet, all the flowers with violet flowers. Okay students, so I will explain further. First, Mendel opted parent generation, and parent generation was pure breed. Then he found F1 generation, and
there and always in F1 generation he found hybrids, F1 hybrids, and he done Mendel performed selfing means self-fertilization means he selected male and female both from this group offspring. This is the offspring of parent generation. जो उन्होंने parent generation की offsprings उनको मिली, उन offsprings में से ही उन्होंने कुछ पौधों के pollen grains या जिस पौधे का pollen grain लिया उसे उन्होंने as a male parent consider किया, और जो दूसरा पौधा था जिसका gynoecium use करेंगे उसे उन्होंने female parent की तरह use किया. और after selfing of F1 generation offsprings he found F2 generation. So we can summarize parent generation was pure breed, and after that F1 generation always hybrid, and in F1 generation he hybridized the offsprings of F1 generation, and after F1 generation he found F2 generation. Okay students, and this basic plan Mendel used in his experiments. Now we will proceed. Earlier I discussed 7 different characters selected by the Mendel. What are these 7 characters? Seed shape, seed color, pod shape, pod color, flower position, flower color, and plant height. Okay students, this is another slide. In this slide characters are expressed in tabular form, and here natural expression how these character looks like. Here you can see that pod, this inflated pod, and this is constricted pod. This is green pod, this is yellow pod, this is flower position. Here flower is axial position, here in axial position axis, flowers present at axis, and this position is dominant. Most of the time flowers appeared at axial position, most of the time flowers present at the axial position. So Mendel decided that axial position of flower is a dominant trait, while terminal means at end of the shoot, if there is presence of a flower, that is terminal position of flower. This is recessive in case of pea plant, and stem height in case of tallness is dominant. Most of the plant he found in during his experiment, I explained, in parent generation, and he made cross between parent generation and found F1 generation. All the offsprings were hybrid in nature, and in F1 generation he found mostly these characters: yellow seeds, violet flowers, full or inflated pods, green color pods, axial position of flowers, and long flowers. So he concluded that these characters are dominant in nature on the basis of appearance, on the basis of frequency of appearance of characters, Okay students, now gene is the segment of DNA. Genome is a total set of genes. I discussed all these topics earlier and discussed character and traits. Here are some slides. This slide presents genes on chromosome. Chromosomes are like filament, like chromatin threads, chromatin filament, and when we see at higher resolution we can find this type of structure. This is beads on string structure. These beads, and this is string, and these beads are actually genes, and this string is chromosome. Okay students, and what is
this gene, what is gene? Actually, gene is DNA and protein. Actually, hereditary vehicle, as a hereditary vehicle, in gene there is presence of DNA, and this is simple structure of DNA, DNA helix. In DNA helix, this is sugar phosphate backbone, sugar phosphate backbone, and these are the nitrogenous bases present. Actually, I will discuss this structure in detail in next chapter, but here for your understanding I am including this, because this is compulsory to having a concept of gene. What is gene? Gene is segment of DNA. And what is DNA? This is structure of DNA. Okay student, after gene, after concept of gene, there is another concept, that is allele. What are allele? Actually, alleles are alternative forms of genes, alternative forms of genes, or you can say alternative form of a genetic locus. A single allele for each locus is inherited from each parent. At a locus for eye color, the allele might result in blue or brown eyes. Students, I will explain this in very detail. Actually, you know that in reproduction there is always a gamete formation. And suppose आप हैं तो आपके पेरेंट्स की बात करते हैं, तो ये जो आपके पेरेंट्स हैं, आपके पेरेंट्स के पास आपकी मम्मी हैं, मदर हुई, और ये आपके फादर हुए. तो आपकी जो मदर है उनके पास भी 46 क्रोमोसोम्स है और फादर के पास भी 46 क्रोमोसोम है. लेकिन मदर का गैमेट पहले फॉर्मेशन होता है और गैमेट में 23 क्रोमोसोम होंगे. इसी तरीके से जो फादर है यानी कि मेल गैमेट है उसमें भी बेटा 23 क्रोमोसोम होंगे, और वो एक्स क्रोमोसोम वाला भी हो सकता है और वाई क्रोमोसोम वाला गैमेट भी हो सकता है. तो मान लीजिए कि आप एक यू आर ए गर्ल, तो एक्स एक्स कंडीशन है, और ये जो एक्स एक्स कंडीशन है, तो यानी कि ये कंडीशन जो है एक्स की, या यहाँ एक्स की मेल और फीमेल गैमेट में, तो ये क्या है, हैप्लोइड कंडीशन है. जबकि जो एडल्ट था, पेरेंट था, उसमें 46 क्रोमोसोम्स थे. यहाँ पर क्या कंडीशन थे कि यहाँ पर यही क्रोमोसोम्स जो थे वो जोड़े में प्रेजेंट थे. तो जोड़े के क्रोमोसोम्स में फिर जो आप में भी एक्स एक्स आया, तो ये भी जोड़े में आ गया क्रोमोसोम. सेक्स क्रोमोसोम्स आर प्रेजेंट इन पेयर्स इन यू. तो आप में अगर ये क्रोमोसोम्स जोड़े में आए तो कहाँ से आए, इसका सोर्स कहाँ से है? तो देखिए, एक मेल से आया, मेल से, और एक फीमेल से आया. यानी एक आपको अपनी माँ से एक एक्स क्रोमोसोम मिला है, और एक आपको अपने फादर से मिला है. यानी कि ये जो दो जीन हैं इनके सोर्सेस क्या हैं, वो अलग अलग हैं. ठीक है, तो इस तरीके से कोई भी कैरेक्टर हो, जैसे कि यहाँ पर हमने कुछ कैरेक्टर्स यहाँ देखे थे, तो ये देखिए, ये जो कैरेक्टर्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये सारे कैरेक्टर्स जो हैं, कोई भी कैरेक्टर दो जीन्स से डिसाइड होता है. कोई भी कैरेक्टर क्या है, ऑब्जर्वेबल फॉर्म, यानी कि जिस रूप में हम देखते हैं, जिसे हम देख सकते हैं. मेंडल ने जो अपना रिकॉर्ड बनाया, वो किस बात का बनाया, कि कितने बीज आए, कितने बीज गोल थे, कितने बीज पीले थे, कितने बीज हरे थे, कितने बीज सिकड़े हुए थे. तो जो ये डिस्कशन, ये डिस्क्रिप्शन मेंडल ने बनाया, वो कैरेक्टर्स की बेसिस पर बनाया, क्योंकि वो उस समय जीन्स को नहीं देख पा रहे थे. बट उन्होंने ऐसा बताया, मेंडल ने ऐसा बताया, कि जो कैरेक्टर्स हमें दिखाई देते हैं उनके पीछे कोई यूनिट फैक्टर्स होते हैं. तो वो जो यूनिट फैक्टर्स इन कैरेक्टर्स के पीछे होते हैं वो क्या है, एक्चुअली वो जीन्स हैं. ये बात अब पता चल चुकी है. तो ये यानी कि वायलेट कलर जो है वो एक कैरेक्टर है, ट्रेट है, और एक वाइट कलर. देखिए, फ्लावर कलर, पहले तो फ्लावर कलर जो है ये एक कैरेक्टर है, जिसके दो कंट्रास्टिंग ट्रेट हैं, वायलेट कलर फ्लावर और वाइट कलर फ्लावर. तो वायलेट कलर फ्लावर एंड वाइट कलर फ्लावर जो है वो कंट्रास्टिंग ट्रेट है एक डेफिनेट कैरेक्टर के लिए. इसी तरीके से यहाँ आप देखें, तो यहाँ आप देखेंगे कि प्लांट हाइट या स्टेम हाइट जो है वो एक कैरेक्टर है, जिसके दो कंट्रास्टिंग ट्रेट्स हैं, टॉलनेस एंड डॉर्फनेस आर द टू कंट्रास्टिंग ट्रेट्स एंड कैरेक्टर इज स्टेम हाइट. लाइकवाइज यू कैन सी दैट पॉट कलर एंड पॉट शेप आर द टू ट्रेट्स एंड फुल
एंड कॉन्स्ट्रिक्टेड पॉड पॉड शेप में, ये क्या है, इसके कंट्रास्टिंग ट्रेट्स हैं। तो ये सारे कैरेक्टर्स के पीछे, हर एक कैरेक्टर्स के पीछे दो जीन है, यानी मेंडल ने जिन्हें यूनिट फैक्टर्स कहा था, तो मेंडल ने भी यही कहा था कि जो ये वायलेट कलर का फ्लावर दिख रहा है वो इसलिए दिख रहा है क्योंकि इसके लिए दो जीन रिस्पॉन्सिबल है, या ये जो स्टेम लंबा हो गया है वो इसलिए दिख रहा है, इसके पीछे दो जीन है। तो वो दोनों जीन्स जो हैं वो कैपिटल टी हैं, ये मैं अभी आपको समझाने के लिए बता रही हूँ। तो मेंडल ने ऐसा बताया कि जो जीन्स, यानी कि एक कैरेक्टर को डिसाइड करने के लिए हमेशा दो जीन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, पहली बात। दूसरी बात, ये जो दोनों जीन्स होते हैं, ये दोनों जीन्स सेम टाइप के भी हो सकते हैं, यानी कि ये कैपिटल टी हो सकता है, स्मॉल टी हो सकता है, या फिर ये सेम टाइप के हुए यानी कि यहाँ पे, या ये कैपिटल टी स्मॉल टी हो सकता है, यानी कि ये डिफरेंट टाइप का भी हो सकता है। तो बेटा जब ये दोनों सेम टाइप का है तो क्या रिजल्ट होगा, और दोनों जीन जो है वो डिफरेंट टाइप के हैं तो क्या रिजल्ट होगा, एक्सप्रेस किस फॉर्म में होगा, ये जीन अपने आप को एक्सप्रेस किस फॉर्म में करेगा। तो जीन जब दोनों सेम होंगे तो भाई कोई लड़ाई नहीं है, इस यहाँ स्मॉल टी है, ये दोनों जीन सेम है, यहाँ भी कोई लड़ाई नहीं है, ये दोनों जीन सेम है, तो ये ही कैपिटल टी ही अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, यहाँ स्मॉल टी ही अपने आप को एक्सप्रेस करेगा। लेकिन जब दो जीन अलग अलग आ गए, एक कैपिटल टी आ गया, एक स्मॉल टी आ गया, तो कौन अपने आप को एक्सप्रेस करेगा। तो मेंडल ने ऐसा देखा कि इनमें से एक जीन ही अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता है, जब भी ऐसे दो जीन जो कंट्रास्टिंग ट्रेट के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं वो साथ में आ जाते हैं, तो कोई एक ही अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता है, और जो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता है वो जीन डोमिनेंट जीन कहलाता है। यानी कि इस तरीके से एक कंसेप्ट मेंडल को आया, कि उनके दिमाग में एक कंसेप्ट आया कि एक कैरेक्टर के लिए कम से कम दो जीन जरूर है। देखिए जब कैपिटल टी है उससे टॉल प्लांट बन गया, या स्मॉल टी उसके डॉर्फ प्लांट बन गया, तो इतनी दिक्कत नहीं है, लेकिन जहाँ कैपिटल टी और स्मॉल टी है तो वहाँ क्या होगा। ये तो उन्होंने बताया कि एक्सप्रेशन के बेसिस पर उन्होंने बताया, और एक्सप्रेस जो अपने आप को कर पा रहा था उसी को उसने डोमिनेंट कहा, और जो डोमिनेंट कैरेक्टर था, जैसे कि यहाँ स्टेम हाइट है उसके लिए यह है टॉल, तो टॉल का कैपिटल टी ले लिया, तो इसे कहा कि ये डोमिनेंट जीन है स्टेम हाइट के लिए। ठीक है, इसी तरीके से जो डोमिनेंट होता है उसी को स्मॉल लेटर में फर्स्ट लेटर को लिखते हैं, तो उसको ही कह देते हैं कि ये रेसेसिव जीन है। ऐसा इन्होंने बताया कि हम इस तरीके से क्रॉस बना करके जो जीन है उनका इनहेरिटेंस कैसे जनरेशन बाई जनरेशन आगे जाता है उसे स्टडी कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप देखें सीड्स के लिए, यहाँ पर देख सकते हैं कि जो सीड शेप और सीड कलर है इसके लिए आप देखेंगे तो राउंड और रिंकल सीड हो सकता है, या येलो और ग्रीन हो सकता है। तो राउंड के लिए जो जीन उन्होंने लिया, मेंडल ने कहा कि जो राउंड होगा तो कैपिटल आर जीन होगा, और रिंकल के लिए इसी का, देखिए राउंड का RoUnd, तो कैपिटल R पहला लेटर लिया, तो ये जीन जो है डोमिनेंट जीन इसे कहा, और जो स्मॉल R है इसे इन्होंने कहा कि ये जो है वो क्या है, ये रेसेसिव जीन होगा। ठीक है, यानी कि जब भी रिंकल्ड सीड्स आएंगे तो इसका मतलब है कि दोनों जीन रेसेसिव आए हैं, जब भी राउंड सीड्स आएंगे तो इसका मतलब है कि दोनों जीन्स जो हैं वो डोमिनेंट आए हैं। लेकिन अगर कभी दोनों जीन्स एक साथ आ गए तो क्या होगा, तो जो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाता था वही तो उन्होंने कहा कि डोमिनेंट है। ये उन्होंने कैसे कहा कि कौन डोमिनेंट है कौन रिसेसिव है, एक्सप्रेशन की बेसिस पर, फ्रीक्वेंसी ऑफ अपीयरेंस, यानी जो अपने आप को सबसे ज़्यादा बार एक्सप्रेस कर पाया उसे बोला कि ये डोमिनेंट है। जैसे राउंड सीड की अपीयरेंस ऑफ राउंड सीड जो है, तो वहाँ राउंडनेस जो है वो डोमिनेंट है, तो इसीलिए राउंडनेस का कैपिटल आर जीन जो है उसको ये बोल रहे हैं कि ये डोमिनेंट जीन है, और स्मॉल आर जो है वो क्या है, रेसेसिव जीन है। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरह से आपने देखा कि कोई भी ट्रेट, कोई भी कैरेक्टर, एटलीस्ट टू जीन्स जो हैं वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। ओके स्टूडेंट्स, जैसे कि आपके जितने भी कैरेक्टर्स हैं, जो भी कैरेक्टर्स आपको मिले हैं, चाहे वो आपका हेयर कलर हो, स्किन कलर हो, आपकी हाइट हो, या आपकी आई का कलर हो, ये सारे कैरेक्टर्स में से 50% जीन्स जो हैं कैरेक्टर्स के लिए आपको अपनी माँ से मिले हैं, और 50% आपको अपने फादर से जीन्स मिले हैं।
ओके स्टूडेंट्स, तो यही रिप्रोडक्शन के टाइम पर हम लोग ये पढ़ भी चुके हैं कि हमेशा जो उन्होंने बताया, इसीलिए मेंडल ने अपने स्टेप्स में एक तो पहले पेरेंट जनरेशन ली, फिर उसके बाद पेरेंट जनरेशन में उन्होंने मेल और फीमेल जनरेशन जो ली उसके उन्होंने गैमीट फॉर्मेशन को भी इम्पॉर्टेंस दी कि मेल से गैमीट बनते हैं और फीमेल से गैमीट बनते हैं, और इसे भी एक्सप्रेस करके दिखाया। यानी कि अगर उन्होंने प्योर ब्रीड लिया था तो इस तरह से, यानी जो गैमीट बनेगा तो उसमें इनमें दो में से केवल एक ही जीन गैमीट में आएगा, तो यानी यहाँ कैपिटल टी आ जाएगा और यहाँ स्मॉल टी आ जाएगा। और अब जब इनका कॉम्बिनेशन बनेगा F1 जनरेशन में तो वो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा, और ये हमेशा आप देख रहे हैं दो डिसिमिलर नेचर के जीन आ जा रहे हैं। वो क्यों आ जाते हैं? क्योंकि मेंडल ने हमेशा जो पेरेंट्स लिए थे वो प्योर ब्रीड्स लिए थे, ओके, तो जो वो प्योर ब्रीड्स लिए इसीलिए हमेशा F1 जनरेशन में हाइब्रिड्स आते हैं। तो ये भी आपसे पूछा जाए तो आप बता सकते हैं, क्योंकि उनका जो एक्सपेरिमेंटल सेटअप उन्होंने डिसाइड किया था, जो मॉडल उन्होंने बनाया अपने एक्सपेरिमेंट का, और हर बार ऐसा ही वो करते थे। फिर ये जो F1 जनरेशन में आते थे इनकी ये सेल्फिंग कराते थे। तो देखिए, दिखाई देने की बात करेंगे तो सिर्फ प्लांट की टॉलनेस ही दिखाई दे रही है। यहाँ F1 जनरेशन में क्या हो रहा है कि डॉर्फनेस जो दूसरा कैरेक्टर है वो खो गया है, लेकिन एक्चुअली वो खोया नहीं है, वो अपीयर होता है, री अपीयर होता है। कब? जैसे पेरेंट जनरेशन है इससे F1 जनरेशन मिली, और F1 जनरेशन क्या है? हाइब्रिड है। जब इसमें सेल्फिंग होती है तो सेल्फिंग के बाद जो F2 जनरेशन आती है, अगर F2 जनरेशन हम पूरी बनाएंगे तो देखिए इस तरीके के, यानी कि तीनों प्रकार के पौधे तो दो ही प्रकार के मिलेंगे, या तो लंबे या तो बौने। लेकिन जब उन्होंने इसी को जानने के लिए कि क्या जितने भी लंबे पौधे मिल रहे हैं सबके पास कैपिटल टी जीन है, तो उन्होंने पाया नहीं। इसके लिए उन्होंने एक मैथमेटिकल एप्लीकेशन किया, और वो टेस्ट क्रॉस या बैक क्रॉस जिसे कहते हैं, तो वो हम लोग एक लेक्चर उसका अलग से पढ़ेंगे। यहाँ आप बस ये समझिए कि मेंडल को ये पता चला कि जो ये जितने भी डोमिनेंट कैरेक्टर्स आते हैं हमेशा वो एक ही प्रकार के जीन कॉम्बिनेशन का रिजल्ट नहीं होते हैं। जैसे कि यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि अगर टॉल प्लांट आता है तो एक कैपिटल टी की वजह से भी आ सकता है, या कैपिटल टी स्मॉल टी की वजह से भी आ सकता है। तो ये बात मेंडल को कहाँ से पता चली कि ये कॉम्बिनेशन भी पॉसिबल है और ये कॉम्बिनेशन भी पॉसिबल है? ये उन्हें पता चला टेस्ट क्रॉस की वजह से, बैक क्रॉस की वजह से, वो हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ, लेकिन अगर मान लीजिए ये हम मानते हैं कि यहाँ पर आपको ये पता है, मेंडल को ये बात पता है, तो यानी कि जो अपने आप, यानी कि अगर पौधा टॉल दिख रहा है तो उसके दोनों जीन्स सेम भी हो सकते हैं, और दोनों जीन्स जो हैं वो डिसिमिलर भी हो सकते हैं, और जो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएगा वो डोमिनेंट होगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो डोमिनेंट जीन है वो रेसेसिव के एक्सप्रेशन को पूरी तरीके से हाइड कर सकता है। एक्चुअली जो रेसेसिव जीन है वो भी प्रेजेंट है, बट वो एक्सप्रेस नहीं कर पाया अपने कैरेक्टर को, वो नेक्स्ट जनरेशन में अपने आप को अपीयर करता है। तो इसीलिए मेंडल ने पहले पेरेंट जनरेशन ली, फिर F1 जनरेशन ली, और F1 जनरेशन में उसने हाइब्रिड सेल्फिंग, F1 जनरेशन के जो हाइब्रिड्स थे उनमें से ही किसी को मेल प्लांट बनाया, किसी को फीमेल प्लांट बनाया, और उनमें ही आपस में क्रॉस कराया। और क्योंकि वो एक ही सैंपल था, एक ही सैंपल से अगर हम मेल प्लांट भी सेलेक्ट करें, उसी से ही फीमेल प्लांट भी सेलेक्ट करें, तो उसी को तो सेल्फिंग कहते हैं, वही तो सेल्फ फर्टिलाइजेशन है। तो मेंडल ने जब सेल्फ फर्टिलाइजेशन कराया तो, और उसके बाद उन्हें F2 जनरेशन मिली, तो F2 जनरेशन में उन्होंने देखा कि जो पौधे थे लंबे पौधे भी थे और बौने पौधे भी थे, यानी कि आप बौने पौधे जो हैं वो फिर से एक बार दिखाई दिए, यानी कि रेसेसिवनेस जो थी वो कहीं ख़त्म नहीं हुई थी, वो छुप गई थी, और अब वो अपने आप को F2 जनरेशन में एक्सप्रेस कर पाई है। तो यानी कि ये सारे जो फैक्ट्स थे वो मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट के दौरान ऑब्जर्व किए थे। तो ये मैंने आपको एक बेसिक कंसेप्ट, जिससे आपका डेवलप हो सके, इसलिए मैंने आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की है। तो देखिए कि यानी कि आप देख रहे हैं जो कैरेक्टर्स हैं वो कैसे डिसाइड हो रहे हैं, कैरेक्टर जीन्स से डिसाइड हो रहे हैं, और जीन्स भी हमेशा किसी भी एक कैरेक्टर के लिए कोई दो जीन रिस्पॉन्सिबल है, यानी पेयर ऑफ जीन्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर अ कैरेक्टर, फॉर एक्सप्रेशन ऑफ अ ट्रेट देयर आर
ऑलवेज पेयर ऑफ जीन्स, पेयर ऑफ जीन्स हमेशा प्रेजेंट होते हैं, जिस पे उस पेयर में से एक जीन हमेशा माँ से आया हुआ होता है और एक जीन हमेशा अपने फादर से मिला होता है, ठीक है। तो लेकिन जिस इंडिविजुअल में है उसकी हम बात करें तो उस इंडिविजुअल में वो जो जीन है उनके अल्टरनेटिव फॉर्म्स हुए, यानी कि अगर हमने देखा तो जो जीन टॉलनेस के लिए या प्लांट हाइट की बात करें, प्लांट हाइट एक कैरेक्टर है जिसके लिए जीन हुआ कैपिटल टी और एक जीन हुआ स्मॉल टी, तो ये दो रूपों में जीन पाया गया, यानी जीन जो है वो दो रूपों में पाया जा रहा है और जीन के ये जो दो रूप हैं यही कहला रहे हैं एलिल्स, इन्हें ही बोल रहे हैं बेटा एलिल्स, इन्हें ही कहते हैं अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन्स, ठीक है। तो जब हम क्रोमोसोम देखते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये क्रोमोसोम है, ये एक क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम जैसे ह्यूमन में टोटल 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, या हम कहेंगे 23 जोड़ी क्रोमोसोम्स होते हैं। 23 जोड़ी कहने का मतलब क्या है, देखिए कि अगर हम क्रोमोसोम्स का जोड़ा की बात करें तो यानी कि एक दो ये एक जोड़ी हो गए, इसी तरीके से दूसरा जोड़ा होता है, फिर तीसरे जोड़ी क्रोमोसोम होंगे, तो इस तरीके से 46 में से टोटल 23 पेयर हमेशा पेयर में ही होते हैं, और जो दो क्रोमोसोम्स पेयर में होते हैं उनको होमोलोगस क्रोमोसोम्स कहते हैं। क्या कहते हैं उन्हें? होमोलोगस क्रोमोसोम्स कहते हैं, ठीक है। तो वो जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स होते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम्स, उन पर जीन्स का पोजीशन, जीन्स की लोकेशन सेम होती है, किसी एक कैरेक्टर के लिए होमोलोगस क्रोमोसोम पर जीन्स सेम पोजीशन पर, सेम लोकाई पर एग्जिस्ट करते हैं। सपोज ये क्रोमोसोम नंबर 1 है ह्यूमन का और ये इसका होमोलोगस है क्रोमोसोम नंबर 1 का, यानी क्रोमोसोम नंबर 1 का पेयर है। अब इस पर मान लीजिए यहाँ पर प्लांट हाइट में, हम ह्यूमन की बात करें तो मान लीजिए आई कलर की बात कर लेते हैं, अगर इस पोजीशन पर आई कलर का जीन है तो उसके होमोलोगस यानी पेयर जो इसका क्रोमोसोम है उसके इसी सेम लोकेशन पर आई कलर का दूसरा जीन सिचुएटेड होगा। आई कलर एक कैरेक्टर है, एक ट्रेट है, कोई भी एक ट्रेट दो जीन्स से निर्धारित होता है, तो दो जीन्स ये हो गए, दोनों जीन्स जो हैं वो अलग अलग क्रोमोसोम पर स्थित होंगे और वो दोनों क्रोमोसोम्स आपस में होमोलोगस क्रोमोसोम्स कहलाते हैं, यानी अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन्स रिमेन लोकेटेड ऑन होमोलोगस क्रोमोसोम्स, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर हम एक और कैरेक्टर स्किन कलर लें तो स्किन कलर का जीन अगर क्रोमोसोम नंबर 1 पर यहाँ है तो दूसरा वाला जो जोड़ा है, जोड़े का दूसरा जीन जो है या जीन का जो दूसरा रूप है, अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन या जिसे एलील कहेंगे, वो इसके होमोलोगस क्रोमोसोम पर सेम लोकेशन पर, सेम पोजीशन पर प्रेजेंट होगा। और यही जो है होमोलोगस, ये बहुत इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है, तो इसे आपको थोड़ा सा समझना है, ठीक है। देखिए यहाँ बताया भी गया है, देखिए ये दोनों क्या है, होमोलोगस पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स है। अगर फ्लावर कलर जीन के लिए देखिए, ये यहाँ इस क्रोमोसोम यहाँ पर है, मान लीजिए कि ये जो है पर्पल फ्लावर के लिए है, यानी कि ये डोमिनेंट है, और ये वाइट कलर के लिए है। तो यहाँ देखिए जीन की साइज, जो क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर है बिल्कुल सेम होगा, होमोलोगस क्रोमोसोम्स का बिल्कुल सेम होगा स्ट्रक्चर, और उस पर जो जीन्स सिचुएटेड होंगे वो भी बिल्कुल सेम सेम पोजीशन पर सिचुएटेड होंगे, लेकिन ये जीन्स किस प्रकार के हैं ये अलग हो सकता है, पोजीशन फिक्स होगी लेकिन जीन्स का टाइप फिक्स नहीं रहेगा। कभी ऐसा हो सकता है, इस पर मान लीजिए अगर ये स्टेम हाइट का क्रोमोसोम है, उसकी बात कर रहे हैं, उस जीन की बात कर रहे हैं, उस कैरेक्टर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये हो सकता है इस पोजीशन पर कैपिटल टी हो और इस पर भी कैपिटल टी हो, ऐसा हो सकता है। या एक दूसरी कंडीशन हो सकती है कि इस पोजीशन पर स्मॉल टी होगा और इस पोजीशन पर भी स्मॉल टी हो, ऐसा हो सकता है। या एक और कंडीशन पॉसिबल है कि यहाँ पर कैपिटल टी होगा और यहाँ पर स्मॉल टी होगा। तो ये थ्री कंडीशंस पॉसिबल हैं, यानी कि जो एलिलिक फॉर्म ऑफ जीन्स है, पहले ये तो आप समझ लीजिए कि जीन जितने रूपों में पाए जाएँ तो
प्रायः एक कैरेक्टर को निर्धारित करने वाले जीन्स दो होते हैं और मैक्सिमम पेयर में ही पाए जाते हैं, लेकिन कभी कभी कुछ कैरेक्टर्स के लिए जीन्स दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, दो से ज़्यादा जीन्स भी किसी एक कैरेक्टर को डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि उसे ही कहते हैं पॉलीजीनिक इनहेरिटेंस, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या होगा कि एक कैरेक्टर दो जीन्स से डिसाइड होता है, पर वो फाइनली डिसाइड कैसे होगा कि एक क्रोमोसोम पर वो जीन का कौन सा रूप पाया गया और दूसरे पर कौन सा रूप पाया गया। जैसे कि अगर इस पर कैपिटल टी पाया गया, इस पर स्मॉल टी पाया गया, तो ये पौधा कैसा दिखेगा, ये टॉल दिखेगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ, एक कॉम्बिनेशन हमें मिला जो है, ठीक है। फिर इसके बाद अगर यहाँ पर मान लीजिए कैपिटल टी है और इस पर भी कैपिटल टी ही जीन पाया गया, जीन का कौन सा रूप पाया जा रहा है ये ही देखिए बदलता है, जीन की पोजीशन जो है वो सेम रहती है, यानी कि स्टेम हाइट का जीन यहाँ पाया जा रहा है, स्टेम हाइट का जीन इसी के बिल्कुल कहेंगे कि आइडेंटिकल पोजीशन पर, सिमिलर पोजीशन पर इस क्रोमोसोम होमोलोगस क्रोमोसोम जो कि इसका है इस पर पाया जाएगा, लेकिन कौन सा रूप पाया जा रहा है ये बदल जाता है। यहाँ कैपिटल टी जीन पाया जा रहा है और यहाँ भी कैपिटल टी पाया जा रहा है, तो क्या एक्सप्रेशन आएगा, तो भी पौधा कैसा दिखेगा, टॉल दिखेगा, ठीक है। लेकिन अगर क्या हो कि ये जो जीन है ये स्मॉल टी हो और यहाँ भी जो जीन है वो स्मॉल टी हो, तो फॉर्म ऑफ जीन डिफरेंट हुआ तो एक्सप्रेशन जो है वो डिफरेंट हो गया, अब जो पौधा होगा वो कैसा हो जाएगा, ड्वार्फ प्लांट आएगा, ठीक है। तो ये एक्सप्रेशन, ये कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपको जानने हैं। देखिए एलील तो आप जान लिए, अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन्स, ठीक है, और ये सेम लोकस पर प्रेजेंट होते हैं, अल्टरनेटिव फॉर्म ऑफ जीन्स होमोलोगस क्रोमोसोम्स की सेम लोकस पर प्रेजेंट होते हैं, लेकिन कब किस क्रोमोसोम पर कौन सा फॉर्म प्रेजेंट है ये डिसाइड करता है कि फाइनली कौन सा किस फॉर्म किस रूप में एक्सप्रेशन आएगा। जैसे अगर कि इस पे भी कैपिटल टी है तो टॉल आएगा, इस पे कैपिटल टी स्मॉल टी है तो भी टॉल आएगा, इस पे स्मॉल टी है तो ड्वार्फ प्लांट हो जाएगा। यानी कि जो ये डिस्कशन है इससे आप ये समझ पा रहे होंगे, ओके स्टूडेंट्स। तो अब देखिए प्योर ब्रीड मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल रही थी, तो पेरेंट हमेशा पेरेंट्स जो मेंडल ने लिए उन्हें प्योर ब्रीड लिया, क्यों, क्योंकि प्योर ब्रीड क्या है, बस यही कि प्योर ब्रीड का मतलब इतना ही है कि जो पौधे उन्होंने प्योर ब्रीड के रूप में सेलेक्ट किए वो ऐसे पौधे थे जिनमें जो दोनों जीन्स थे, जीन के दो जो रूप थे वो सेम थे। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे थे ये, तो अगर ये प्योर ब्रीड लेंगे तो प्योर ब्रीड क्या हो सकता है, या तो तब होगा कि इस पर भी कैपिटल टी जीन हो और इस पर भी, यानी होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, यानी जोड़े के दोनों क्रोमोसोम पर जीन का जो फॉर्म अवेलेबल है वो दोनों सेम हो, सेम नेचर का होना चाहिए, ये भी टॉलनेस का जीन होना चाहिए, ये भी टॉलनेस का, तो ये प्योर ब्रीड कहलाएगा। या इसी तरीके से अगर इस पर डॉर्फनेस का जीन है और इस पर भी डॉर्फनेस का जीन है तो ये भी प्योर ब्रीड कहलाएगा। और मेंडल ने अपने हर एक एक्सपेरिमेंट में जितने भी ट्रेट्स के ऊपर उन्होंने जो भी एक्सपेरिमेंट्स किए, मोनोहाइब्रिड क्रॉस डायहाइब्रिड क्रॉस, हमेशा उन्होंने पेरेंट जनरेशन प्योर ब्रीड ली, यानी उन्होंने जो ये तीसरी कंडीशन थी कि एक पर कैपिटल टी है और दूसरे पर स्मॉल टी जीन हो सकता है होमोलोगस क्रोमोसोम पर, ये कंडीशन कभी भी मेंडल ने पेरेंट जनरेशन के रूप में नहीं ली, ओके स्टूडेंट्स। तो आप अभी प्योर ब्रीड का कॉन्सेप्ट समझ पाएंगे, व्हेन बोथ एलील्स आर द सेम इन ट्रेट देन दैट इज प्योर ब्रीड। और प्योर ब्रीड जो है वो ऑप्टेन कर सकते हैं रेगुलर सेल्फिंग से। जैसे जैसे इस कॉन्सेप्ट को हम लोग और ज़्यादा डिस्कस करते जाएंगे तो मैं आपके साथ कुछ और कॉन्सेप्ट्स भी एक्सप्लेन करते जाऊँगी, जिससे कि आपको अच्छे से जो है वो टॉपिक समझ में आता जाएगा। और अगर ये जो जोड़े के दोनों जीन्स जो हैं वो अलग अलग हैं तो क्या होगा, अगर जोड़े के दोनों जीन्स जो हैं अलग अलग हुए, देखिए जैसे कि यहाँ आपने देखा था कि अगर क्या हो कि इस पर जो जीन है वो कैपिटल टी है, इस पर स्मॉल टी है, तो क्या होगा, या कि यहाँ पर वायलेट कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन है और यहाँ पर वाइट कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन है, या यहाँ राउंड सीट के लिए जीन है, यहाँ जो है वो रिंकल्ड सीट के लिए जीन अवेलेबल है, तो ये कंडीशन हाइब्रिड कहलाएगी। यानी कि बोथ द फॉर्म ऑफ एलील्स आर डिसिमिलर, ओके स्टूडेंट्स। तो हाइब्रिड क्या है, मेटिंग ऑफ डिस्टिंक्टली डिफरेंट
पेरेंटल टाइप्स, दो अलग अलग टाइप के पेरेंट्स के बीच में अगर हम क्रॉस करा देंगे तो वो हाइब्रिड होगा। देखिए अभी मैंने आपको अपने लेवल पर कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश की हैं, वो सिर्फ कुछ कंसेप्ट्स हैं, केवल ये कि आप कैसे इन टर्म्स को समझेंगे या कैसे मेंडल के एक्सपेरिमेंट को समझेंगे। एक्चुअली मैं आपको मेंडल के एक्सपेरिमेंट्स जो हैं वो डिटेल में बताना चाह रही थी, बट उसके पहले ये एक बेसिक कंसेप्ट डिस्कस करना ज़रूरी था। तो आज के लिए ये इतना ही डिस्कशन मैं रखती हूँ, और कल हम जो है हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड जो मेन पॉइंट है जो कि आपको लिखना होगा नोट्स में और जानना होगा, उसके पहले आपको क्या जानना ज़रूरी था वो समझने के लिए यही मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर बताया है। ओके स्टूडेंट्स, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। बस यही जो इनका एक्सपेरिमेंट था कि ओरिजिनल पेरेंट्स इन अ क्रॉस आर कॉल्ड पेरेंटल और पी जनरेशन, देयर ऑफस्प्रिंग्स आर द फर्स्ट फिलियल जनरेशन और F1, एंड द ऑफस्प्रिंग्स डिराइव्ड फ्रॉम सेल्फिंग ऑफ द F1 आर टर्म्ड एज सेकेंड फिलियल और F2 जनरेशन। ओके स्टूडेंट्स, देन क्रॉस बिटवीन टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिफरेंट ट्रेड्स, अगर दो अलग अलग ट्रेड्स को लेकर के हम क्रॉस इन्होंने कराया था तो उसी को वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहते थे। अगर कभी एक कैरेक्टर लिया और उसके दो कंट्रास्टिंग ट्रेड्स के बीच में क्रॉस कराया तो वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस कहलाएगा, और दो कैरेक्टर लिए और उन दोनों के कंट्रास्टिंग ट्रेड्स को देखा कि किस तरह से उनका इनहेरिटेंस हो रहा है तो वो डाईहाइब्रिड क्रॉस कहलाता है। ये सब हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। ओके, थैंक यू स्टूडेंट्स, वीडियो को आप ध्यान से सुना आपने तो थैंक्स फॉर लिसनिंग वॉचिंग, मेरे वीडियोज़ आप देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।